तावर जी, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? मेरा एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया रहा भाई, और मैं चाहता हूँ कि जो बंदा कभी कैंपिंग नहीं गया उसको जाना चाहिए। और अभी दोस्तों मौसम का हाल ऐसा है कि बाहर बहुत धुंध पड़ी है और ठंड के मारे हम भी कांप रहे हैं, सोच रहे हैं कि अभी आग जला लें क्योंकि खाना भी करना पड़ेगा, रात को रुकना नहीं। कैंपिंग पे वही आए जिसका दिल स्ट्रांग है हाँ। और अंदर से मेंटली भी स्ट्रांग है, अदरवाइज ऐसे नहीं, क्योंकि यहाँ पे जंगली जानवर इतने होते हैं कि कुछ पता नहीं होता है। सो हेलो गाइस, आप सबने देख चुके हैं, वीडियो बन चुकी है, ब्लॉगिंग हमारी 2 दिन के बाद आ जाएगी। कैंपिंग की हमारा डे 2 है और बेस्ट यही है कि पहाड़ों पे आओ, इंजॉय करो अपनी लाइफ को, स्ट्रेस से थोड़ा दूर रहो। यही है, स्ट्रेस तो पूरी ज़िंदगी चलती रहेगी, पर कभी पहाड़ों पे आओ, एक्सपीरियंस लो ठंड का कैसा है क्या नहीं। हिमाचल में सब कुछ बढ़िया है। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और खूब सारा प्यार दो हमें सभी बहन भाइयों को मेरी तरफ से राम राम। चलो गाइस, अभी हम खाना खाने लगे हैं क्योंकि ठंड बड़ी होगी बाहर और अभी आग भी थोड़ा बुझने वाली है। अभी खाना खा लेते हैं, उसके बाद आपको बाद में मिलेंगे। बाकी आप बताओ वीडियो कैसी लगी कैसी नहीं, और बाकी एक्सपीरियंस हम दोनों भाई शेयर करते हैं आपके साथ। ठीक है गाइस, हम लगे अभी सोने क्योंकि बाहर ठंड भी ज़्यादा हो गई है और धुंध और बारिश के भी आसार हैं, और उस वजह से अभी हमें ठंड भी ज़्यादा लग रही है और आग भी बुझने वाली है हमारी। तो अभी हम सोने लगे हैं और आज का ब्लॉग हम कैंपिंग ब्लॉग अभी यहीं ख़त्म करते हैं और मिलेंगे आपको नेक्स्ट कैंपिंग ब्लॉग में। थैंक यू।